गुड आफ्टरनून। गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून सर। प्लीज आस्क अदर्स टू ज्वाइन फास्ट। माय स्क्रीन इज विजिबल दैट प्रेजेंटेशन? यस सर। सो ओके, हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक है? सो इन द लास्ट लेक्चर वी हैव डिस्कस्ड कि व्हाट आर टेम्पररी जॉइंट्स एंड व्हाट इज द क्वार्टर जॉइंट एंड व्हाट आर इट्स वेरियस फॉर्म्स। सो क्वार्टर जॉइंट, वी हैव स्लीव क्वार्टर जॉइंट, वी हैव स्पिगोट एंड सॉकेट टाइप ऑफ क्वार्टर जॉइंट एंड वी हैव द जिब हेड क्वार्टर जॉइंट, ठीक है ना? एंड नाउ इन दिस लेक्चर वी विल डिस्कस द डिजाइन प्रोसीजर फॉर द स्पिगोट एंड सॉकेट टाइप ऑफ क्वार्टर जॉइंट। So this is the brief. This joint is used to fasten to circular rods, spigot and socket type of joint. You know, this is used to join to circular rods, and the rod ends are modified into a spigot and a socket end. And alignment. After aligning this spigot end and the socket end, a member which is known as a cotter, we insert the cotter into the slots so that the joint is met. This is the spigot and socket type of cotter joint. So this is a spigot, this is socket, and here the cotter is inserted. This is the two dimensional drawing of spigot and socket type of joint. So here this is the cotter and this is spigot, and this is the spigot end, this is socket end. So this is spigot end, this is socket, and this is cotter. In all dimensions here we have different dimensions of the cotter joint. So all dimensions are related with this parameter. This parameter is what? This parameter is this. That is the diameter of rod. Diameter of rod. जिसको हमें join करना है. So this is rod one and this is rod two. It's these ends are modified as spigot and socket end. And these are the empirical relations. So if we know the diameter of the rod, we can find out the various dimensions of the socket and the spigot end and also the cotter. But we'll not use this empirical relations for the time being, since we have to learn ki how the joint fails and how these dimensions are determined. So let's start with if the allowable stresses in tension, compression and shear for the socket, rod and cotter be sigma t, sigma c and tau respectively. Here we are assuming that the socket end, the spigot end and the cotter all have same material, all are made from the same material. Okay, the material of the socket end, the material of the spigot end and the material of the cotter, all three are same. So the permissible stresses are sigma t, sigma c and tau. Although we may take different materials, ho sakta hai ki the spigot end, socket end ka material to same ho, but in the cotter we can use cotter of different material. So in that case we have to use the permissible stresses in tension, compression, shear for the cotter. So here we are assuming that the cotter, spigot and socket end all are having the same material whose permissible stresses are sigma t, sigma c and tau.
So now here we'll analyze, we'll discuss how the joint will fail. Okay, so there are three modes: tension, compression, shear. So we'll analyze the failure modes of the cotter, we'll analyze the failure modes of this spigot end, we'll analyze the failure modes of the socket end. So first is the tension failure of rod at the diameter D. Okay, let's assume ki the rod whose end is modified, is socket or spigot, got failed. So how the rod got failed? Since the rod is subjected to a tensile or the compression force along its axis, so it happens ki the rod may fail in a tension. So this is the rod end. So the rod is subjected to this force P, due to which stresses will be developed in its cross section. So if the rod fails at this point, then what will be the cross sectional area? So the cross sectional area which resists this load P is pi by 4 d square. So let's diameter of the rod, let's assume that the diameter of the rod is small d. So this is the diameter of the rod, and this is the area of cross section which resists the load. So the stress will be developed, internal force will be developed, internal stresses will be developed to resist this external load. So since sigma t is the allowable stress, tensile stress in the rod, so when this stress is multiplied with the cross sectional area, we have the resisting load. So this is the resisting load. So in the limiting case, okay, failure does not occur, the resisting load is equal to the applied load. Okay. Or in other way, we can write this relation as ki one is the allowable stress, that is sigma t allowable. Okay, another one is ki due to this force there will be development of the working stress. So the working stress in the rod is say sigma t working. Okay, so for the rod to be safe, or failure to avoid failure, this sigma t allowable should always be greater than or equal to sigma t working. This is the case. Okay. Or this working, what will be the working? Ki P upon pi by 4 d square. This is the case. So this is the applied load. This is the cross section area which resisting this. So this is the working stress which will develop in the rod. So we can use this relation, or we can use this relation in this way. So from this relation, since sigma t is the material tensile stress, means if we selected the material, then this will be the known quantity, this will be the known quantity. So the only unknown quantity here is d. So from this relation, we'll determine the diameter of rod. So this relation we can we'll use for determining the diameter of the rod. Okay. So this is the tension failure of the rod. Now next failure let us consider is the tension failure of the rod across the slot. This is the case. This is the spigot end, and since the rod is subjected to this force,
its axis, tensile force. So it may also happen if the, this rod may resist the load, but the section where the slot is cut, jahan par slot cut kiya hua hai, since so yahan slot mein se bhi tension failure ho sakta hai. So this is the cross section xx, yahan pe jo slot ke jo cross section hai, so this is the cross section, ye cross section hai, this is subjected to the load p, ye load p se subjected hai, where d2 is the diameter of this pivot end, ye pivot hai, pivot ka jo diameter hai wo d2, aur jo t hai ye slot ki thickness hai, jo slot yahan pe cut hua, yahan se leke yahan tak ye jo slot hai जिसमें हम क्वार्टर इंसर्ट करेंगे, इंसर्ट द क्वार्टर हियर, सो उस स्लॉट की थिकनेस इज टी और स्पिगॉट का डायामीटर है डी टू, सो इट्स एरिया हो गया, उसका एरिया क्या होगा जो हेच, ये हेचिंग लाइन्स हैं सेक्शन, ये वाला एरिया है जो रेजिस्ट करेगा, दिस इज हल, ठीक है, तो ये एरिया कितना होगा, सो दिस एरिया विल बी द एरिया ऑफ दिस सर्कल, ये पूरे सर्कल का एरिया, so the area of the circle is pi by 4 d2 square, so this is pi by 4 d2 square, and ye area, this area, this is a rectangle, ye is pure circle mein se is rectangle ka area hum minus karenge to hame jo wo cross section milega jo is p force ko subject kar, p force jis cross section ko bear karega, well so kitna hai is rectangle ka cross section, so this dimension yahan se leke yahan tak, so this dimension is d2 multiplied by this dimension, so this is d2 into t, so d2 into 2 minus kar diya, so this will be our net cross sectional area which will resist the load p, theek hai, so ye ho gaya, it is multiplied with the sigma t allowable the tensile stress, so and this is equated to the applied load, ye applied load ke equal ho gaya, ye limiting condition ho gayi ki jahan par failure nahi hoga, theek hai, so here in this equation this is the applied load, so this is the known quantity, this is the material property, so we already have this sigma t, and this is the d2, the diameter of this spigot end, theek hai, so here there are two relations, two parameters, d2 and t, d2 and t, so from this equation we'll determine either d2 or t, once we know t or d2, so from this relation, yahan se hum relation se kya karenge, ya to hum d2 nikal lenge ya hum t nikal lenge, yadi t is known d2 can be determined from this relation, or if we know the d2 t can be calculated from this relation, so this is the tension failure of the rod across the slot, ye slot mein fail ho gaya, so similarly ye observe this figure, this is the case, this is the tension failure, ye tension failure of the rod across the slot, ye slot mein se do tukde ho gaya uske, clear, then the tension failure of the socket across the slot, to jaisa spigot end mein ho raha tha, जहां पर स्लॉट कट था वहां पर फेलियर हो रहा था टेंशन के कारण, सिमिलर केस सॉकेट में भी होगा, दिस इज ऑब्जर्व, दिस ये सॉकेट एंड है और इस सॉकेट में यहां पर जो है दिस इज द स्लॉट, ये स्लॉट कट है ये, सो फ्रॉम हियर टू हियर, ये यहां से था, तो इस स्लॉट के यहां से सिंस द स्लॉट इज कट, इसमें स्लॉट कट हुआ है, तो जो क्रॉस सेक्शन है यदि सॉलिड होता तो स्ट्रॉन्ग होता, इसमें से स्लॉट कट हुआ है तो मींस वो उसकी स्ट्रेंथ कम हुई है, सो जो एरिया ऑफ रेजिस्टिंग होगा वो वीक होगा, तो हो सकता है कि यहां से जो है वो फेलियर फेल हो जाए, ठीक है, सो दिस वाई वाई सेक्शन इज टेकन, तो ये रहा हमारा क्रॉस सेक्शन, दिस इज द क्रॉस सेक्शन, नाउ हियर दिस डायामीटर, ये वाला जो डायामीटर है ये, दिस इज द इंटरनल डायामीटर ऑफ द सॉकेट, एंड दिस इंटरनल डायामीटर ऑफ द सॉकेट इज इक्वल टू द डायामीटर ऑफ द स्पिगॉट, क्योंकि स्पिगॉट इसके अंदर फिट होगा, सो ये डायामीटर जो है स्पिगॉट डायामीटर के बराबर होगा, एंड दिस डायामीटर, दिस इज द आउटर डायामीटर ऑफ दिस सॉकेट, ये सॉकेट का आउटर डायामीटर है ये वाला,
this is the outer diameter of the socket. So this diameter is denoted by D1. D1 is the outer diameter of the socket. तो क्या हो गया, जो resisting, जो क्रॉस सेक्शन होगा वो होगा ये रिंग. तो इस रिंग में now what will be the area of this ring? The area of this ring will be since these are the two circles. तो पहले वाला बड़ा वाला जो सर्कल है इसके एरिया में से हम छोटे वाले सर्कल का एरिया माइनस कर देंगे तो हमें इस रिंग का एरिया मिल जाएगा क्रॉस सेक्शन. और उस क्रॉस सेक्शन में से हम ये वाला एरिया माइनस करेंगे क्योंकि यहाँ पर ये जो स्लॉट है ये इसमें क्वार्टर फिट होगा. सो दिस इज द टी इज द थिकनेस ऑफ दिस स्लॉट. ठीक है, और ये होगा D1 माइनस D2. तो वो जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन हो जाएगा हमारा ये पाई बाय 4 D1 स्क्वायर माइनस D2 स्क्वायर. तो ये रिंग का एरिया है, उस रिंग के एरिया में से हमने ये माइनस कर दिया D1 माइनस D2 यानी ये इंटू टी. ये सो ये हमारा क्रॉस सेक्शन जो इस विच इज सब्जेक्टेड टू लोड पी. ठीक है, सो सिग्मा टी मटीरियल की है तो इस क्रॉस सेक्शन को हमने सिग्मा टी से मल्टीप्लाई किया तो ये हमारा रेजिस्टिंग फोर्स, ये हमारा अप्लाइड फोर्स. ठीक है, या यूं कहें कि दिस इज अवर वर्किंग फोर्स एंड दिस इज अवर अप्लाइड फोर्स. तो ये लिमिटिंग कंडीशन है, यहाँ पे फेलियर नहीं होगा. नाउ इन दिस रिलेशन D1 इज देयर, D2 इज देयर एंड T इज देयर. ठीक है, सो इफ वी हैव द वैल्यू ऑफ D2 एंड T देन वील डिटरमाइन द वैल्यू ऑफ D1, वील कैलकुलेट D1 फ्रॉम दिस रिलेशन वंस D2 एंड T आर नोन टू अस. तो हम कब यूज करेंगे, जब D2 हमें नोन होगा और जब हमें T नोन होगा तब हम D1 यहां से इस रिलेशन से फाइंड आउट कर लेंगे. देन दिस इज द टेंशन. टेंशन में जो फेल होगा, टेंशन फेलियर में टेंशन फेलियर ऑफ द सॉकेट, टेंशन फेलियर ऑफ द स्पिगॉट एंड टेंशन फेलियर ऑफ द रॉड. नाउ फेलियर ऑफ द क्वार्टर जिसमें शेयर फेलियर का हम अब नाउ विल कंसिडर द शेयर फेलियर. इस ज्वाइंट में शेयर फेलियर क्या क्या होगा. सो शेयर फेलियर ऑफ द क्वार्टर. सो क्वार्टर जो है दैट क्वार्टर यदि हम बात करें सो क्वार्टर इज लाइक दिस. दिस इज द क्वार्टर, दिस इज द क्वार्टर. ठीक है, और ये क्वार्टर जो है दिस क्वार्टर दिस इज द स्पिगॉट एंड दिस इज द स्पिगॉट एंड. तो क्वार्टर इज इंसर्टेड इन टू स्पिगॉट. और ये वाला जो है दिस इज ये सॉकेट. सो दिस इज पॉइंट, दिस इज द सेक्शन कि यहां से ये जो है टेंसाइल फोर्स लगा इसमें. सो द पार्ट ऑफ द क्वार्टर विच इज इन द स्पिगॉट रिमेन्स इन द स्पिगॉट, द पार्ट ऑफ द क्वार्टर विच इज इन द सॉकेट एंड विल रिमेन इन द सॉकेट एंड द जॉइंट सेपरेट. जॉइंट सेपरेट हो गया तो दैट इज द फेलियर. फिगर इज नॉट विजिबल, लेट मी शो यू. फ्रॉम दिस विंडो हियर, हियर इट इज जस्ट लुक एट हियर, दिस इज द स्पिगॉट एंड ये क्वार्टर यहीं पर है. ये कॉलर वाला सॉकेट वाला जिसमें क्वार्टर सॉकेट के साथ में. सो क्या हो रहा है, क्वार्टर शियर्स तो यहां से शियर हो रहा है. दिस इज द शियर क्वार्टर, यहां से शियर हो रहा है. सो द क्रॉस सेक्शन ऑफ द क्वार्टर इज रेक्टेंगल. ये रेक्टेंगल वेयर दिस डायमेंशन इज बी, दिस डायमेंशन इज बी जो कि मीन विथ ऑफ द क्वार्टर है. थिकनेस ऑफ द क्वार्टर इज टी, क्वार्टर की थिकनेस टी है. और ये जो है दिस इज द मीन विड्थ क्योंकि क्वार्टर की वन साइड इज टेपर्ड. ठीक है, सो इसकी विड्थ जो होगी वन फ्रॉम वन लेंथ टू अदर वन एक एंड से दूसरे एंड तक हम सो इट्स विड्थ वेरी करेगी. सो इन दैट केस वी आर टेकिंग द मीन विड्थ ऑफ द क्वार्टर. ठीक है, सो हियर
there is a shear failure, and there is a shear failure. So what will be the area in shear? Shear mein area kya hoga? The shear area will be this cross section, ye wala. So this is B into T. So B into T, ye B into T. This is the shear area. But quarter दो बार शेयर हो रहा है यहां पे, देयरफॉर द एरिया विल बी डबल. तो ट्वाइस बी इंटू टी, ये हमारा एरिया हो गया ट्वाइस बी इंटू टी. सो ट्वाइस बी इंटू टी इज द एरिया, इज द एरिया एंड इट इज मल्टीप्लाइड बाय टाउ, द परमिसिबल शेयर स्ट्रेस ऑफ द मटीरियल. तो ये हो गया हमारा रेजिस्टिंग लोड या वर्किंग लोड, एंड दिस इज द अप्लाइड लोड. नाउ फ्रॉम दिस रिलेशन ट्वाइस बी टी टाउ, सिंस टी इज द थिकनेस ऑफ द क्वार्टर और द थिकनेस ऑफ द स्लॉट है ना, जिसमें क्वार्टर फिट हो रहा है, तो टी हमें मालूम है, तो यहां से हम विल फाइंड आउट दिस बी मीन विड्थ ऑफ क्वार्टर. Next is the shear failure of the spigot rod end. Spigot rod end. This is visible to you. This is spigot rod end. This PowerPoint presentation. Yes, sir. Okay. Now, ये spigot end है. अब ये किस तरह से और fail हो सकता है? ठीक है? एक tensile failure तो हो गया. The next is shear failure. तो shear failure. Look at this. कि ये जो हमारा slot था यहाँ से लेके यहाँ तक. तो स्लॉट के बाद वाला ये जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, ये लोड के कारण क्या हुआ कि क्वार्टर जो है वो इंसर्टेड ही है सॉकेट के साथ में, क्वार्टर का फेलियर नहीं हुआ, सॉकेट का फेलियर नहीं हुआ, स्पिगॉट एंड बाहर आ गया. ठीक है, स्पिगॉट एंड बाहर आ गया. तो स्पिगॉट एंड कब बाहर होएगा? कि ये जो यहां पर जो रजिस्टर कर रहा था, ये पोर्शन, ये पोर्शन बाहर निकल जाए, ये ओपन हो जाए, ये ओपन हो जाए, व्हेन दिस एंड इज ओपन. ठीक है, तो ये कितना, सो दिस इज कि ये डायमेंशन जो है यहां से लेके यहां तक, दिस डायमेंशन इज ए, ये ए डायमेंशन है यहां से. ठीक है, दिस इज ए, ये ए यहां से तक, और ये जो है दिस एंड, ये डायमेंशन, दिस डायमेंशन इज डी टू, दैट इज द डायमीटर ऑफ दिस स्पिगॉट. ये स्पिगॉट का डायमीटर है. तो ये वाला जो एरिया है, दिस इज द एरिया अंडर शियर, ये एरिया अंडर शियर होगा. तो ये कितना एरिया होगा अंडर शियर? सो दिस इज अ रेक्टेंगल एरिया, दिस इज अ रेक्टेंगल. ठीक है, सो दिस इज डी टू इंटू ए, दिस विल बी डी टू इंटू ए, डी टू इंटू ए के बराबर होगा. नाउ ये भी डबल शियर में है, दिस पार्ट इज ऑल्सो इन डबल शियर, एक इस साइड तो दूसरा इस साइड से, इस साइड से, ये दिस इज वन साइड, ये एक साइड एरिया और ये दूसरी साइड का एरिया. तो यहां पर तो टोटल एरिया जो शेयर होगा वो होगा ट्वाइस ए डी टू. ठीक है, ट्वाइस ए डी टू. नाउ इट इज मल्टीप्लाइड विद टाउ, तो ये हमारा रजिस्टिंग या वर्किंग फोर्स हो गया और ये अप्लाइड फोर्स हो गया. सो ये लिमिटिंग कंडीशन हो गई. सो ट्वाइस ए डी टू टाउ इंटू इज इक्वल टू पी. सो D2 हम निकाल चुके होंगे पहले. ठीक है, फ्रॉम दिस रिलेशन विल डिटरमाइन दिस A. यहां से हम A वाले जो पैरामीटर है, A वाला ये डायमेंशन हम निकालेंगे यहां से. ठीक है, सो दिस इज द फेलियर ऑफ दिस स्पिगॉट रॉड एंड. सिमिलरली जो सॉकेट एंड है उसका भी तो एंड फेल हो सकता है, ये लाइक दिस. ये स्लॉट है, यहां तक स्लॉट है, यहां तक स्लॉट है, ये यहां तक स्लॉट है. अब यहां से बाहर निकल जाए, मतलब ये सॉकेट बाहर आ जाए, सॉकेट बाहर आ जाए, क्वार्टर स्पिगॉट में रहे, सॉकेट बाहर निकल गया. तो बाहर निकल गया तो कब निकलेगा? जब ये ओपनिंग होगी इस तरह से, यहां से ये स्लॉट पूरा, ये स्लॉट जो है, ये स्लॉट बाहर इंक्रीज, यहां तक एज तक इंक्रीज हो जाएगा. मतलब ये स्लॉट यहां तक ना रहते हुए ये स्लॉट यहां तक बन जाएगा, तो ये सॉकेट बाहर की तरफ आ जाएगा. तो एरिया कितना होगा?
ये होगा एरिया जो कि ये रहा, दिस इज द एरिया। हियर d2 इज द इंटरनल डायमीटर ऑफ द सॉकेट व्हिच इज इक्वल टू द डायमीटर ऑफ द स्पिगोट एंड, और ये d4 इज द कॉलर डायमीटर, ये जो कॉलर डायमीटर, ये कॉलर है, इसका आउटर डायमीटर है, कॉलर का आउटर डायमीटर, और इसकी जो थिकनेस है वो है c, इसकी जो थिकनेस है ये दिस इज c, ये c है। तो एरिया कितना हो गया, सिंस दिस इज अ रेक्टेंगुलर एरिया, इस क्रॉस सेक्शन को ऑब्जर्व करें तो द क्रॉस सेक्शन इज अ रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन, ठीक है। मैं अनम्यूट तो हूं ना, यस सर, ठीक है। सो द एरिया विल बी दिस एरिया जो है, ये एरिया होगा, ये कितना होगा, दिस इज d4, यू माइनस दिस d2, ये वाला आ जाएगा, इट इज मल्टीप्लाइड बाय c, सो इट विल बी d4 माइनस d2 मल्टीप्लाइड बाय c, ये हमारा क्रॉस सेक्शन होगा, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे tau से क्योंकि शियर फेलियर है, एंड दिस इज इक्वल टू p। तो फ्रॉम दिस रिलेशन, क्योंकि d2 और d4 हम निकाल चुके होंगे पहले, टेंशन फेलियर ऑफ द स्पिगोट एंड और द टेंशन फेलियर ऑफ द सॉकेट एंड, उस वाली रिलेशन से वहां से हमें मिल जाएगा, तो यहां से हम विल फाइंड आउट सी, यहां से हम सी निकाल लेंगे कि ये कितना, दिस इज हाउ हियर टाउ इज टू बी मल्टीप्लाइड, द नेक्स्ट फेलियर इज द क्रशिंग फेलियर, टेंशन फेलियर मोड, शियर फेलियर मोड एंड द क्रशिंग फेलियर मोड और द कंप्रेशन फेलियर मोड। सो किसका, सो क्रशिंग फेलियर ऑफ रॉड और कॉटर, सिंस दिस स्पिगोट एंड है ना, ये स्लॉट है और इस स्लॉट में कॉटर फिट है, तो कॉटर इज इन कॉन्टेक्ट विथ द स्पिगोट, द कॉटर इज इन कॉन्टेक्ट विथ द स्पिगोट, क्योंकि लोड ये रहा, दिस इज द फोर्स। तो हो सकता है कि इसके बीच में जो हो शियर हो, सॉरी क्रशिंग हो, क्रशिंग हो मतलब कांटेक्ट में है, कंप्रेशन है, तो क्या हो सकता है कि सिंस द रॉड मूव्स इन अ रेसिप्रोकेटिंग डायरेक्शन है ना, टू एंड फ्रो इस तरह से वर्क में होगी, तो क्वार्टर और स्पिगोट एंड, हो सकता है कि क्वार्टर का जो साइड यहां पर कांटेक्ट में है उसमें कुछ पार्टिकल्स रिमूव हो रहे हैं, या हो सकता है स्पिगोट एंड के कुछ पार्टिकल्स रिमूव हो रहे हों, तो क्या होगा, जब पार्टिकल्स का वियरिंग होगा, पार्टिकल्स रिमूव होंगे मींस वियर होगा, तो इन दोनों के बीच में कुछ गैप बनती जाएगी, गैप बनती जाएगी तो क्या होगा, क्रशिंग फेलियर होगा, मींस क्वार्टर लूज होगा, इसके इन अवर केस ऑफ बाइक, बाइक का जो लीवर है ना, उस लीवर, ये लीवर का मूवमेंट देते हैं, ये यहाँ पर जो है वो पिन इंसर्ट होती है, तो इस पिन और इस लीवर के बीच में जो है वो यहाँ पर क्रशिंग होता है, तो क्या होता है, धीरे धीरे इनके बीच में जो गैप होती जाती है, और ये जो मूवमेंट होता है ये स्मूथ मूवमेंट नहीं होता, फिर वो इस तरह से भी मूवमेंट होने लगता है, ठीक है, सो दैट इज प्ले अकर्स बिटवीन दिस टू, सो क्रशिंग फेलियर के कारण होता है। तो व्हाट विल बी द एरिया अंडर दिस क्रशिंग एरिया क्या होगा या कंप्रेशन एरिया क्या होगा, सो दिस इज द केस, ये होगा, दिस इज द एरिया, ये जो चीज है ये स्लॉट है, यहां पर क्वार्टर और स्पिगोट कांटेक्ट में है, ये, सो व्हाट विल बी दिस एरिया, ये कितना होगा, सो दिस इज कि दिस इज अ रेक्टेंगल, ठीक है, रेक्टेंगुलर एरिया, सो जिसमें ये वाला जो डायमेंशन है, ये डायमेंशन, दिस डायमेंशन इज टी, थिकनेस ऑफ क्वार्टर और थिकनेस ऑफ द स्लॉट, और दूसरा डायमेंशन है ये, दिस डायमेंशन, सेकंड डायमेंशन इज दिस, दैट इज द डायमीटर ऑफ द स्पिगोट, दैट इज डी टू, वो है डी टू, सो एरिया क्या हो गया, डी टू इंटू टी, so this is the d2 into t area,
force sigma c se multiply karo, so this will be the our resistive force in crushing. This is the applied force. So this is other equation. We will find out T if D2 is known. We can determine D2 if T is known. So this relation we can use. Then crushing failure of the socket or the collar. Similarly, this is here. यहाँ पर क्वार्टर स्पीगोट के साथ में कांटेक्ट में है. सिमिलरली क्वार्टर जो है वो सॉकेट के अंदर भी फिट है, तो सॉकेट और क्वार्टर के बीच में भी हो सकता है यहाँ पर ये फेलियर. सो दैट क्रॉस सेक्शन इज दिस. यहां से यदि हम बात करें तो इसको दिस क्रॉस सेक्शन इज दिस. ये क्रॉस सेक्शन इस तरह का होगा क्रॉस सेक्शन. सो दिस इज टी द थिकनेस ऑफ द क्वार्टर और द थिकनेस ऑफ द स्लॉट. This is the internal diameter, which is equal to D2. Spigot end का है जो spigot इसमें fit होगा, और ये है D4, ये इसका diameter. So this will be D4 minus D2 into T. So D4 minus D2 into T, ये हमारा cross section. इसको sigma c से multiply किया, तो ये force मिल गया. इसको P के equate किया. Now D2 T we can find out D4 here. यदि D4 पहले निकाल लिया है, D2 भी नॉन है और T भी नॉन है, तो in that case what we'll do, क्योंकि तब हमें ये तीनों नॉन हो जाएंगे. यदि ये नॉन है तो हम इन तीनों को यहाँ रखेंगे, P को यहाँ रखेंगे, और यहाँ से ये सिग्मा C निकाल लेंगे जो कि वर्किंग में होगी. सिग्मा C वर्किंग निकाल लेंगे in that case. और इस वर्किंग को निकालने के बाद हम इसको चेक करेंगे कि सिग्मा C अलाउेबल से कम है या बड़ी है. इफ इट इज लेस देन और इक्वल टू सिग्मा सी अलाउेबल, द डिजाइन इज सेफ. देन द क्रशिंग फेलियर ऑफ द कॉलर ऑफ ए स्पीगोट एंड सॉकेट. कि ये जो है दिस इज कि जो स्पीगोट एंड का ये जो कॉलर है, ये कॉलर सॉकेट के कॉलर के साथ में कॉन्टेक्ट में. Let me show you कहां पे देखें हम. ये यहां पर, ये दिस इज द केस. ये केस, ये देखो, दिस इज द कॉलर ऑफ द स्पीगोट एंड दिस इज द कॉलर ऑफ सॉकेट. ये दोनों कॉन्टेक्ट में है. तो कॉन्टेक्ट इज दिस, ये कॉन्टेक्ट है. This is the contact portion. तो इन दोनों के बीच में क्रशिंग हो रहा है. सो यहां से भी यू कैन ऑब्जर्व दिस. दिस इज इन कॉन्टेक्ट, है ना. कॉलर स्पीगोट का कॉलर और सॉकेट का कॉलर, ये कॉन्टेक्ट में है. तो ये वाला ये हमें निकालना है. दिस वी हैव टू फाइंड आउट. ये ठीक है, ये वो चीज. सो दिस इज गिवन बाय दिस. सो देयर आर टू सर्कल्स. यदि हम इसको देखें, सो दिस इज वन डायामीटर एंड दिस इज अदर डायामीटर. दिस वी हैव टू फाइंड आउट. तो सिंस दिस इज द इंटरनल डायामीटर D2, स्पीगोट का ये डायामीटर ये, दिस इज D2 एंड दिस इज द कॉलर डायामीटर. सो इफ दिस कॉलर डायामीटर, स्पीगोट की जो कॉलर है उसका कॉलर है उसका डायामीटर D3 है, तो ये जो एरिया होगा दिस विल बी पाई बाय 4 D3 स्क्वायर माइनस D2 स्क्वायर. दिस इज ये, और इसको मल्टीप्लाई किया हमने सिग्मा सी से और इक्वेट किया पी के साथ में. तो फ्रॉम दिस रिलेशन हम डी थ्री निकालेंगे यहां से. विल फाइंड आउट और विल कैलकुलेट डी थ्री, क्योंकि डी टू नोन, सिग्मा सी नोन. इफ वी नो डी थ्री भी हमें मालूम है कि डी थ्री भी कहीं किसी इक्वेशन से आ गया, डी टू भी नोन हो गया, मतलब इन दैट इफ वी नो द डायमेंशन, यदि हमें किसी क्रॉस सेक्शन के डायमेंशन नोन है और उसका फेलियर मोड मालूम है,
सो इन दैट केस हम क्या करेंगे, उस केस में हम वो डायमेंशन पुट करेंगे और वहां से जो भी फेलियर, जिस काइंड का फेलियर है, टेंशन है कि शियर है कि क्रशिंग है, वो वर्किंग स्ट्रेस निकाल लेंगे, वर्किंग स्ट्रेस इन टेंशन और वर्किंग स्ट्रेस इन शियर और वर्किंग स्ट्रेस इन क्रशिंग, और उसको अलाउबल के साथ में कंपेयर कर लेंगे. नेक्स्ट फेलियर इज द शियर फेलियर ऑफ कॉलर ऑफ ए स्पीगॉट. ये जो स्पीगॉट का कॉलर है, इसका क्रशिंग फेलियर तो ठीक है, ये क्रशिंग फेलियर. नाउ ऐसा भी हो कि ये पूरी ये जॉइंट इस तरह से फेल हो, द जॉइंट विल फेल इन अ मैनर कि दिस रिंग विल सेपरेट फ्रॉम द स्पीगॉट, स्पीगॉट एंड से ये रिंग सेपरेट हो जाए. दिस इज हाउ, ये जो कॉलर थी वो कॉलर बाहर आ गई स्पीगॉट की, द कॉलर ऑफ द स्पीगॉट इज रिमूव फ्रॉम द स्पीगॉट. ये इस तरह से पूरी कॉलर बाहर आ गई. सो विल हैव अ रिंग, हमें एक रिंग मिल जाएगी इस तरह से, ये रिंग, ठीक है. सो दिस इज द रिंग. सो लेट दिस कॉलर इज थिकनेस इज T1, है ना. तो व्हाट विल बी द एरिया, द एरिया इज दिस, दिस इज द एरिया अंडर शियर, क्योंकि शियरिंग हो रही है इसमें. So this will be the area under shear. So kitna ho jayega ye? So this will be the circumferential area. So when we open this ring ko yadi develop kare, to we'll have a rectangular strip. Ye rectangular strip milegi hume, jisme ye dimension jo hai, ye hoga 2 pi r ke barabar, uske circumferential length ke barabar. Aur ye thickness ke barabar hoga. So this is T1. So that is पाई डी टू, बस यार इसकी लेंथ हो गई और T1 इसकी थिकनेस हो गई. सो दिस इज द एरिया और ये शियर में है. सो दिस इज मल्टीप्लाइड विद द शियर स्ट्रेस. सो दिस इज अवर रेजिस्टिव लोड एंड दिस इज अवर अप्लाइड लोड. सो फ्रॉम दिस रिलेशन वी विल फाइंड आउट T1, यहां से हम T1 निकालेंगे, ठीक है. सो दिस इज द शियर फेलियर ऑफ कॉलर ऑफ स्पीगॉट. नाउ शियर फेलियर, टेंशन फेलियर एंड कंप्रेशन फेलियर, ये हो गए. नाउ इफ द कॉटर इज लूज इन द सॉकेट और द स्पीगॉट एंड, सो देयर मे बी बेंडिंग ऑफ कॉटर व्हिच टेक्स प्लेस. सो वी हैव टू चेक फॉर द बेंडिंग ऑफ कॉटर. सो ड्यू टू द बेंडिंग there will be bending stress which will develop in the cutter, so that we have to check. Wo jo bending stress hai wo material ki permissible stress jo hai wo usse zyada nahi hona chahiye. So for that we'll use the relation. Now here this bending moment ki jo load p act kar raha hai cutter ke upar, that cannot be, we cannot correctly estimate the bending moment, ki actual bending moment kya hoga, because the pressure distribution is not known to us. So the force p between the cutter and the spigot end is assumed as uniformly distributed over the length d2, and the force between the socket end and the cutter is assumed to be varying linearly from zero to maximum with a triangular distribution. So this is जो स्पीगॉट एंड में जो क्वार्टर का पोर्शन है वहां पर वी आर रिज्यूमिंग कि द लोड इज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, बट जो सॉकेट में है क्वार्टर का हिस्सा वहां पे जो है द ट्रेंगुलर एस्टिमेशन विल गिव अस द मतलब प्रेसाइसली करेक्ट टुवर्ड्स द अप्रोक्सीमेट. ये जो किया है हम, वी आर नियरर टू द करेक्ट डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द फोर्सेस. सो दिस इज द क्रॉस सेक्शन ऑफ the cutter, and this is the neutral axis, this is the b mean width, and this is the thickness, and this is the force distribution. So this dimension is d2, this dimension is d4, and let this distance is y and this distance is also y, and since the bending moment is maximum at the center, so यहाँ पर बेंडिंग मोमेंट हम लेते हैं. सो बेंडिंग मोमेंट इज गिवन इज दिस
ये जो ट्रेंगुलर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लोड है इसका जो सेंटर पॉइंट है वो यहाँ है. सो यहां से बात करें सो द डिस्टेंस इज एक्स, ये एक्स लिया है तो वो एक्स की वैल्यू जो है इट इज 1/3 ऑफ वाई. सो इन टर्म्स ऑफ डी टू एंड डी फोर दिस इज द वैल्यू और डी फोर माइनस डी टू बाय सिक्स. देन द बेंडिंग मोमेंट, द बेंडिंग मोमेंट इज दिस पी बाय टू, ये वाला पी बाय टू इंटू दिस डिस्टेंस, पी बाय टू इंटू दिस डिस्टेंस दैट इज पी बाय टू इंटू जेड दिस इज एंड दिस पी बाय टू इंटू दिस डिस्टेंस यहां से यहां तक का. सो पी बाय टू इंटू दिस डिस्टेंस ये एक्स प्लस दिस डिस्टेंस सो दैट इज डी बाय टू प्लस एक्स. सो डी बाय टू प्लस एक्स, एक्स की वैल्यू इन टर्म्स ऑफ डी फोर एंड डी टू पुट करते हैं तो ये हमें बेंडिंग मोमेंट मिल जाएगा. सो दिस इज द बेंडिंग मोमेंट, ये बेंडिंग मोमेंट होगा. और फर्दर दिस इज देन आई द मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज पी बी क्यूब बाय 12, वाई द डिस्टेंस फ्रॉम द न्यूट्रल एक्सिस इज बी बाय 2. So the bending stress is sigma b that is given by mb into y by i. So we have bending moment, we have y, we have i, तीनों को put किया इसमें. So this is our bending stress. ये bending stress. Finally, the relation is this. This is the relation. So when we determine all dimensions. D1, D2, D, D3, D4, T, A, C, T1, all dimensions. Finally, we have to check the bending of cutter. So for that, we have to determine this bending stress. Okay? If the bending stress, this is less than equal to this sigma T permissible of material, the joint is safe. Else, we have to redesign the joint. हमें joint को redesign करना पड़ेगा. So this is the reason कि tightening of cutter introduces initial stresses which are again difficult to estimate. Sometimes therefore it is necessary to use empirical proportions to design the joint. A design based on the empirical relation may be checked using the formulae based on failure mechanisms. So this is the design procedure for the spigot and socket type of cutter joint. And this is the problem. This problem we'll take in the next lecture. And we solve this. We'll solve this problem on the basis of the procedure jo humne abhi discuss kiya hai. Us procedure se hum isko design karenge. And then we will understand how the joints will we have to design this. Theek hai? So that's all for the design procedure of a spigot and cutter joint. कोई क्वेश्चन पूछना है किसी को? Anyone? Okay. So type your roll number and name in the chat box so that I can take your attendance. And in the next class we'll solve this problem. So is problem ko solve karne ke liye the condition is that ki aap sabke paas mein you should have a design data book, a calculator, a notebook, pen, pencil, etc. theek hai, ye zaruri hai, compulsory. Aap sabhi ko ye problem solve karna hai.